दोस्तों, आज मैं जो है गिलोय के पत्ते का काढ़ा बनाने जा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, गिलोय का पत्ता है जो भी हरा है। ये पत्ता मैंने धो लिया। देखिए पान के पत्ते का आकार का होता है दोस्तों गिलोय। ये बहुत ही गुणकारी औषधि है। इसको का सेवन करने से खांसी, सर्दी, जुकाम, मलेरिया कई चीज़ें जो है दोस्तों आपके शरीर को छू नहीं सकती हैं। ये बहुत ही इसकी आपके शरीर की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाएगी दोस्तों। बढ़ाने वाला ये काढ़ा है। आपको वायरस से भी ये काढ़ा बचाता है दोस्तों। देखिए पानी गर्म हो चुका है। इसका मैं जो है उसमें पानी देखिए दोस्तों गर्म हो चुका है। पानी गर्म हो चुका है। इस काढ़े को मैं इसमें डाल दे रहा हूँ। देखिए दोस्तों मैंने डाल दिया है। और इसमें थोड़ी सी दोस्तों मैं काली मिर्च जो है डाल दे रहा हूँ। देखिए दोस्तों काढ़ा जो है पक रहा है। ये दोस्तों काढ़ा पत्ते का है गिलोय का। इसके बाद में जो है गिलोय की डंठल का जो है तना है उसका काढ़ा मैं बनाऊंगा दोस्तों। देखिए दोस्तों काढ़ा जो है ये तैयार हो चुका है। देखिए दोस्तों ये इसका कलर देखिए, इसमें कलर आ चुका है। इसको मैं जो है गैस को बंद कर दे रहा हूँ दोस्तों। इस काढ़े को मैं छानूंगा। देखिए दोस्तों ये काढ़ा पूरी तरह तैयार हो चुका है। इसका सेवन जो है सुबह खाली पेट करने से आपकी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाएगी और आपको इस मौसम में, ठंडा गर्म का मौसम है, इसमें आपको जो है सर्दी जुकाम खांसी का ये बचाव करेगा। गले में खराश नहीं आने पाएगी दोस्तों। ये काढ़ा बहुत ही उपयोगी काढ़ा है। धन्यवाद।